फ्रेंड्स देखिए, ये हमारे पास FRP के लिए फ़ोन है। तो हम इसमें डाटा केबल लगा चुके हैं। सैमसंग का है A13 और इसे हम आज अनलॉक टूल के द्वारा अनलॉक करेंगे। जिस फ़ोन में कोड काम कर जाता है वो अनलॉक टूल से हो रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए, आज हम जो आपको लाइव करके दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम आपको दिखाते हैं। हमने अपना अनलॉक टूल जो है ओपन कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारा अनलॉक टूल जो ओपन हो चुका है। अब हम अनलॉक टूल पे आपको दिखाते हैं। हमें यहाँ पे सिंपल सैमसंग पे क्लिक करना होगा और सैमसंग पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें जो है ये थोड़ा सा दिखा देते हैं, बड़ा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें जो है इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद हमें जो है ये लिख रहा है ना फ्रेंड्स, रिमूव FRP 2023 फॉर्म, तो इस पर करना होता है। और हमारे फ़ोन में जो कोड पहले ही हम डायल कर देते हैं। इमरजेंसी में जाएंगे, स्टार है, 0 है। देखिए फ्रेंड्स, कुछ देर में इसमें कोड आ गया है। देखिए ये हमारा आ चुका है। अब हम इस पे यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, कंटिन्यू, मेथड 1। देखिए यहाँ पे हमारी पोर्ट आ रही है और मैं आपको फ़ोन दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स। देखिए किस तरीके से होता है। ये इसकी ADB जो है वो इनेबल कर रहा है। तो अभी हम देखते हैं इसकी ADB इनेबल होती है या नहीं होती, क्या एरर आता है, नहीं आता। देखिए फ्रेंड्स, ये फेल दिखा रहा है, नहीं हो रहा। तो मेथड 2 से करेंगे। तो ये हम फिर से यहाँ पे गए, कंटिन्यू, तो अब के मेथड न्यू। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारी ADB जो है फिर से इनेबल कर रहा है। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा जो है चार्जिंग कई लोग और ये आ चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे क्लिक किया, अलाउ किया, क्लिक किया, अलाउ किया, नहीं हो रहा फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, वहाँ पे हमारा जो FRP होने लगा है। ये हो गया FRP डन। देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ पे देखिए, ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देखिए हमारी जो FRP है वो हो चुकी है। आप इस तरीके से किसी भी फ़ोन की अनलॉक टूल से FRP कर सकते हैं। जिसमें स्टार है, 0 है से टेस्टेड मोड आ रहा हो, उसी की हम कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा सैमसंग का फ़ोन है, हमने इसकी FRP कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, सैमसंग का A13 है। देखिए, तो हम जो आपको यही बताना चाह रहे थे कि इस तरीके से सैमसंग की FRP हो रही है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, वीडियो को शेयर करें फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।